अस्सलाम वालेकुम भाई, मेरा नाम है मुअज़्ज़म और मेरे चैनल का नाम है भावलपुर बजी सोंड। अच्छा तो यार मैं आपको दिखा रहा हूँ अपने बजी पैरोट जो 300 से ऊपर की कॉलोनी है। तो मैंने कल परसों एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने कहा था कि यार मैं ना मटकियाँ लगाता हूँ और भाई ब्रीडिंग शुरू कराते हैं। तो एक भाई का मैसेज आया था, वो इंडिया के थे। उन्होंने कहा है कि यार अभी आप ना लगाएं ब्रीडिंग पे। ये देखें, ये मैं नीम के पत्ते तोड़े हैं मैंने, ये नीम के पत्ते भी डाल रहा हूँ। अच्छा तो बात कर रहे थे कि ब्रीडिंग की, तो उन भाइयों ने कहा कि यार आप ब्रीडिंग पे अभी ना लगाओ, ठीक है, क्योंकि ह्यूमिडिटी है ज़्यादा। मुझे तो इस चीज़ का पता नहीं है और उन्होंने कहा है कि कुछ दिनों के बाद आप लगाना। तो मैंने कहा यार ठीक है। तो वैसे भी अब इधर अल्हम्दुलिल्लाह रातें तो थोड़ी सी ठंडी हो गई हैं, रात को भी थोड़ी सी ठंड थी, लेकिन दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। फिर मैंने सोचा यार जहाँ पे मैंने इतने दिन वेट कर लिया है तो थोड़ा बहुत और भी वेट कर लेते हैं, इसलिए मैंने ब्रीडिंग पे नहीं लगाया। और दूसरी बात ये है कि कल हम गए थे मटकियों का आर्डर देने। मटकियाँ हम बनवा रहे हैं, 120 मटकियाँ हैं और 70 मटकियाँ मेरे पास पहले पड़ी हैं जो मेरे पिछले सीज़न की थी। तो अब मैं 120 मटकियाँ बनवा रहा हूँ, तो इंशाल्लाह ब्रीडिंग पे लगाएंगे जब। तो मेरा प्रोग्राम है, वैसे तो मेरे पास जो हैं 150 से ऊपर बजरी तोते हैं, 150 जोड़े से ऊपर बजरी तोते हैं। मेरा प्रोग्राम है कि मैं कम से कम जो मटकियाँ लगाऊं वो हों 180 90 या 200 हों मटकियाँ। 70-80 मटकी मेरे पास पड़ी है और एक दोस्त के पास भी पड़ी हैं 20-30 मटकियाँ, वो भी मैं ले आऊँगा। और 120 मटकी का आर्डर भी दिया है। तो हमारे इधर जो मटकी बनी है वो बनी है मेरे भाई 50 रुपए की, ठीक है। तो मटकी हमने थोड़ी अच्छे वाली बनवाई है और अपनी मर्ज़ी की बनवाई है। और आप ये बताएं कि आपके इलाके में जो ये मटकी मिलती है या आप बनवाते हैं वो कितने की बनती है। और दूसरी बात ये है कि आप लोग कब ब्रीडिंग पे लगाओगे। जो बड़े फार्मर हैं या अच्छे फार्मर हैं, मतलब बहुत पुराने हैं, वो भाई मुझे प्लीज़ मशवरा दें कि हम कब ब्रीडिंग पे लगाएं, ठीक है। तो मतलब ये बात करने का कि कम से कम मतलब जल्दी से जल्दी हम कब तक मटकियाँ लगा दें और हमारे अंडे वगैरह ख़राब ना हों और बच्चों का मसला ना हो। तो ये आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना, जो लोग जिन्होंने मतलब बहुत ज़्यादा बजरी रखे हुए हैं या फिर और पैरट वगैरह रखे हुए हैं। एक बात और दूसरी बात ये है कि जैसे अब हम 10 दिन बाद या 15 दिन बाद मटकियाँ लगाएंगे, तो ये मशवरा भी आप हमें दें कि हम इनको अब क्या डालें मेडिसन में या कोई देसी चीज़ हो। मैं कोशिश तो करता हूँ कोई देसी चीज़ें डालूँ, ठीक है। तो कोई भी भाई ऐसा मुझे मशवरा ज़रूर दे कि मैं इनको अब क्या डालूँ जिससे मुझे ब्रीडिंग में फ़ायदा मिले, ठीक है भाई। तो ये हमारे बजरी तोते हैं, वो देखें वो नीम के पत्ते खा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े शौक़ से और लटके हुए हैं। ये बहुत खुश होते हैं जब भी हम इनको कोई सब्ज़ चीज़ डालते हैं, तो ये खाते हैं और बड़े खुश होते हैं, ठीक है जी। तो ये है हमारी आज की वीडियो। तो आप भाइयों को दिखाएंगे जब मटकियाँ लगाएंगे। मटकियाँ अभी पड़ी हैं, उनको हमने वाश भी करना है और ब्रीडिंग पे हम लगाएंगे इंशाल्लाह, फिर आपको दिखाएंगे।
आप दुआ करें हमारे लिए, ठीक है। तो ये देखें जी, ये हमारे बजरी पैरोट माशाल्लाह। ये है जी हमारी आज की वीडियो। इसके साथ आप हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।